आज मौसम सुबह से ही बहुत ज़्यादा ख़राब है। बारिश सुबह से ही लगी हुई है और अब शाम को जाके थोड़ी बारिश रुकी और धूप निकली है। मौसम काफ़ी अच्छा हुआ है, वाह। और चिड़ियाओं ने भी मौसम के खूब मज़े लिए हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इन्हें थोड़े चावल दिए जाए खाने के लिए। और साथ ही मैंने थोड़े कपड़े भी सुखाने के लिए छोड़ दिए थे। पर मौसम तो भाई काले बादल और आधी जगह धूप। मौसम का थोड़ा फ़ायदा उठा के मैंने भी अपने गीले बाल सुखा लिए धूप में। पर भाई शाम तक तो मौसम काफ़ी प्यारा हो गया था। इस मौसम ने तो पहाड़ों की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ा दी थी।